Hello everyone, this is Mansoor Mustafa. This video is the second part for the second chapter of Cambridge IGCSE on O level physics, that is kinematics. In this video, I'll explain the graphical analysis of motion. Now, these are the contents of this video. First of all, I'll explain how to draw a scientific graph. Then I'll explain some particular cases of graph, distance-time graph and speed-time graph. Now, after discussing distance time and speed time, I'll explain what is the difference between distance time and displacement time. Same way, what's the difference between speed time and velocity time graph. Now, after discussing these particular cases, I'll discuss how to interpret the graph. That means what information we can obtain from these scientific graphs. Now, after that, I'll share the learning objectives of both IGCSE and O-Level. The purpose of sharing learning objectives is that you must have an idea that jo aapki requirement hai, CI ki requirement hai, all that requirement is being covered or not. Okay? So you will have a better understanding that aapki kaun si CI ki requirement hai aur aap is video se wo requirement puri ho rahi hai ya still there is something missing. And at the end, I'll share a practice exercise. So, इससे आपको idea हो जाएगा कि what are the different types of questions you can expect from this chapter. Means that this will improve your idea of this topic. Okay? So let's start. Now, when we talk about the scientific graphs, the scientific graphs are the visual relationship between two variables. इसका मतलब ये होता है कि previously जो हमने दो variables या कोई भी variable find करते हैं, let's say for example we are finding the value of speed या value of velocity, so उसमें हमारे पास जो data points होते हैं, they are in a numeric form, they are in a tabular form. So अगर आप उस numerical form को या उस tabular form में जो आपके पास data available है, उसको आप एक pictorial view देना चाहें, so that is possible by drawing a scientific graph. Means ke scientific graph se aapko ek pictorial view mil jayega ke what is the relationship between two quantities. Aur ye jo graphs hote hain, they provide ya they make it easy to identify the trend in data that you have collected. Means ke jo data points aapne collect kiye hain in a numeric form, in a tabular form, what is the relationship in between them. Matlab, for example, if you are having a different data points for the speed, तो आपको scientific graph से ये information मिलेगी कि with the increase in time, speed जो है वो increase हो रही है या decrease हो रही है. अगर वो increase हो रही है तो whether it's increasing at a variable rate or it's increasing at a constant rate. So this type of information, this type of representation you can obtain from the scientific graphs. So now let's discuss what are the different steps which you have to follow while drawing the scientific graph. So this is very important ki aapko clear idea hona chahiye ke what are the different steps, what are the requirements for the scientific graph. Because agar aap koi ek step miss kar jate hain to your graph will not completely represent the information. So you must have an idea, you must have an clear idea what are the different steps which you have to follow. Now, first step is that identify the variables. Iska matlab ye hota hai ki as you are plotting the graph between two variables, so first of all, aapne ye find out karna hai ki aapne kin do quantities ke darmiyan graph find karna hai. For example, if you are finding the graph between distance and time, to do quantities aapke paas hoge distance and time. Same like जो भी क्वांटिटीज होंगी, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने उन क्वांटिटीज को आइडेंटिफाई करना है. आफ्टर आइडेंटिफाइंग द क्वांटिटीज, यू हैव टू डिटरमाइन कि आउट ऑफ दोस क्वांटिटीज कौन सी क्वांटिटी है जो कि इंडिपेंडेंट है और कौन सी क्वांटिटी है जो कि डिपेंडेंट है. तो जो भी इंडिपेंडेंट क्वांटिटी होगी, यू हैव टू प्लेस इट ऑन एक्स एक्सिस, और जो डिपेंडेंट क्वांटिटी होगी, यू हैव टू प्लेस इट ऑन वाई एक्सिस. नाउ क्वेश्चन इज दैट how we'll come to know which quantity is independent and which quantity is dependent. Now let's consider if you are plotting a distance time graph. So if you compare distance or time, ko compare karein, to dekhe, time is an independent quantity. Kaise independent quantity hai?
अगर फॉर एग्जाम्पल इफ यू कंसीडर मोशन ऑफ एन ऑब्जेक्ट, अगर ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है तब भी टाइम उसका चलता रहेगा, बट इफ ऑब्जेक्ट हैज स्टॉप फॉर सम टाइम तो उस टाइम ड्यूरिंग दैट टाइम टाइम स्टॉप नहीं होगा, मीन्स के ड्यूरिंग दैट इंटरवल टाइम विल गो ऑन. That means that time does not depend whether object is moving or not, whether distance is being covered or not. That's why time is an independent quantity. So if it is an independent quantity, so that must be placed on x-axis. इसी तरह जो distance है, definitely now it will be a dependent quantity. So अगर ये dependent quantity है, so it will be placed on y-axis. Okay? Now after identifying the variables, means के आपने identify कर लिया कि which one is the independent and which one is the dependent variable. Now the next step is that determine the range of variables. Range of variable का मतलब ये होता है कि you have to find out कि what is the starting and ending point of your data. Means के या फिर आप ये कहें what are the different data points you have. So इससे आपको पता चलेगा कि how you can accommodate them into your ग्राफ. ठीक है, आपने आइडेंटिफाई करनी रेंज ऑफ द वेरिएबल्स. नाउ आफ्टर आइडेंटिफाइंग द रेंज ऑफ वेरिएबल्स, नेक्स्ट स्टेप इज दैट डिटरमाइन द स्केल ऑफ ग्राफ. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट स्टेप. इसका मतलब ये है कि जो आपके पास अवेलेबल ग्राफ पेपर है, बिकॉज मोस्ट ऑफ द टाइम इन एग्जाम्स यू आर गिवन द पर्टिकुलर ग्राफ पेपर, तो आपको उसी ग्राफ पेपर को यूज करना है टू प्लॉट योर डेटा पॉइंट्स. That means के जो आपके पास अवेलेबल ग्राफ पेपर है, यू हैव टू अकोमोडेट योर ऑल डेटा पॉइंट्स, या जो आपके पास अवेलेबल रेंज है, यू हैव टू अकोमोडेट अकॉर्डिंग टू दैट. सो फॉर दैट पर्पस आपने अपने ग्राफ को डिवाइड करना है, तो प्रोसेस ऑफ डिवाइडिंग इज कॉल्ड द स्केलिंग. नाउ देर आर फ्यू रूल्स विच यू हैव टू कीप इन योर माइंड व्हाइल स्केलिंग द ग्राफ. फर्स्ट रूल इज दैट आपने स्केलिंग इस तरह करनी है कि ऑन पर्टिकुलर एक्सिस जो आप स्केलिंग करें दैट मस्ट बी इक्वल. दैट मींस कि अगर फॉर एग्जांपल लेट्स टॉक अबाउट एक्स एक्सिस, अगर आप एक्स एक्सिस पे आप इस तरह डिवाइड करें कि यू आर असाइनिंग वन डिवीजन फॉर वन सेकंड, सो दैट मींस कि आपने थ्रू आउट द एक्सिस इसी तरह ही डिवाइड करना. मींस कि आप ये नहीं कह सकते कि इनिशियली आपने वन डिवीजन असाइन की, कुछ डिविजन्स के बाद यू आर असाइनिंग टू डिविजन्स फॉर द वन सेकेंड, सो दैट विल बी एन इनकरेक्ट वे. ठीक है, मींस के यू हैव टू डिवाइड योर एक्सिस इन अ इक्वल डिविजन्स. सेम लाइक ऑन y एक्सिस की जो आपकी डिविजन होनी चाहिए, अगेन दैट मस्ट बी सेम थ्रू आउट द ग्राफ. जस्ट लाइक फॉर एग्जाम्पल हमारे पास जो टोटल वैल्यूज हैं ऑन फॉर द डिस्टेंस, दे आर स्टार्टिंग फ्रॉम 0 to 5, सो वी कैन ईजिली अकोमोडेट 1 meter टू एवरी 5 boxes. सो इस तरह से हमने इक्वली हमने असाइन कर दिया. नाउ अदर रूल और अदर इम्पॉर्टेंट थिंग वाइल डिटरमाइनिंग द स्केल ऑफ द ग्राफ इज दैट आपने ग्राफ की डिवीजन इस तरह करनी है कि जो एटलीस्ट 1/3 और 70% ऑफ योर ग्राफ मस्ट बी कवर्ड. मतलब आपने इस तरह नहीं करना कि आपने सारे डेटा पॉइंट्स को एक स्मॉलर पोर्शन के अंदर आप अकोमोडेट कर दें एंड रिमेनिंग ग्राफ इज एम्प्टी. सो दैट इज एन इनकन्वीनियंट वे ऑफ डिटरमाइनिंग द स्केल. आपने स्केल इस तरह का चूज करना है कि आपका जो ग्राफ है इट लुक्स लुक इट गिव यू एन एप्रोप्रिएट लुक. सो ये तब पॉसिबल होगा कि एटलीस्ट आपका जो 1/3 ऑफ द पोर्शन ऑफ द ग्राफ है दैट मस्ट बी कवर्ड. ठीक है, नाउ इन अदर इंपॉर्टेंट थिंग्स दैट व्हाइल डिवाइडिंग द स्केल आपने इस तरह की डिविजन करनी है कि योर ऑल डेटा पॉइंट्स मस्ट बी अकोमोडेटेड. मतलब आपने इस तरह की नहीं करनी कि आपने बहुत ज़्यादा लार्ज स्केल आपने सेलेक्ट कर लिया एंड योर ऑल डेटा पॉइंट्स आर नॉट बीइंग अकोमोडेटेड इन योर ग्राफ पेपर. मीन्स के आपकी जो ग्राफ की स्केलिंग होनी चाहिए दैट मस्ट बी कन्वीनियंट इन ऑल वेज. किस तरह कन्वीनियंट होनी चाहिए इन डिफरेंट वेज. फर्स्ट ऑफ ऑल आपके एक पर्टिकुलर एक्सिस में डिविजन इक्वल होनी चाहिए. नाउ दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट to understand के equal division मतलब एक particular axis में, means के this is not important कि अगर आप x axis पे जो division करें y axis पर भी वही same division होनी चाहिए. this is not important, it's same particular axis division must be equal. ठीक है, this is important. other thing is that आपका graph must look like an appropriate के आपके सारे data points cover up होने चाहिए और आपका almost 1/3 of the graph must be covered. ठीक है, so these are the important points while scaling your graph. Now after scaling,
नेक्स्ट स्टेप इज दैट नाउ लेट्स कंसीडर कि अगर हमारे पास डिफरेंट डेटा पॉइंट्स हैं, इन प्रीवियस केस वी हैड दीस डेटा पॉइंट्स, आपने इनका स्केल डिसाइड कर लिया. नाउ फॉर एग्जांपल इफ वी हैव दीस डेटा पॉइंट्स, अब हम देखते हैं कि हम इनको अपने स्केल में कैसे अकोमोडेट करेंगे. नाउ वी हैव मोर वैल्यूज ऑन एक्स एक्सिस एंड वाई एक्सिस, सो अगर हम एक्स एक्सिस की डिवीजन करें, सो दिस इज लुकिंग एन अप्रोप्रिएट डिवीजन, हमारे पास सारे डेटा पॉइंट्स अकोमोडेट हो रहे हैं. सेम लाइक ऑन वाई एक्सिस, अगर आप डिस्टेंस की वैल्यूज देखें, दे आर नॉट इंक्रीजिंग एट अ कॉन्स्टेंट रेट. जिस तरह प्रीवियस एग्जाम्पल में था, फिक्स रेट के साथ इंक्रीज हो रहे थे तो वी ईजिली असाइंड. बट इन दिस एग्जाम्पल अगर आप देखें, वैल्यूज आर इंक्रीजिंग एट अ वेरिएबल रेट. But that doesn't mean that we have to divide or we have to represent all these values on our axis. हमने जो एक्सिस की डिवीजन करनी है, that must be equal. मतलब हमने इस तरह से डिवाइड करना है कि ये इक्वल वैल्यूज रिप्रेजेंटेड होनी चाहिए. Then we can easily find out कि where these values are lying. It might be in between these two values. Okay? So this is how you can make a proper scaling. Now after process of scaling, next step is that label each axis including the unit of measurement. Again this is very important कि जो quantity आप जिस axis पे plot कर रहे हैं, you have to mention that quantity along with its unit. जिस unit पे आप measure कर रहे हैं, आपने वो physical quantity उस unit के साथ mention करनी है. Now this is in CI standard कि you have to write physical quantity slash its unit, because sometimes you will find this unit is written bracket, but you have to follow the CI standard. Or CI standard ye ke you have to write it na physical quantity slash its units. Just like if we are plotting time on x-axis, so that will be time slash seconds. On y-axis we are plotting distance, so that will be distance slash meter. Jis bhi unit pe aap measure kare wo unit aapne with a proper physical quantity label. Now next step is that plot the data points. अब plot करने का मतलब ये है कि ये जो आपके पास available data points है, आपने इनको graph के ऊपर plot करना है. So how will you plot? Let's consider कि जो हमारे पास first value है, on x-axis we have zero, same like on y-axis we have zero. Means के जहाँ पर x-axis की value या time की value zero है, at that time जो distance की value है, that is also zero. So just try to find out कि where these two lines, means के x-axis की zero वाली line और y-axis की zero वाली line कहाँ पर intersect कर रही है. तो जहाँ पर ये दोनों lines intersect करें, just mark a cross over there. ठीक है, आप यहाँ पर cross भी mark कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पे circle mark कर सकते हैं. Let's just like for the next data point we have five on x-axis and one on y-axis, तो you can also make a circle. But keep this thing in your mind कि अगर आप क्रॉस मार्क कर रहे हैं, तो क्रॉस आप इस तरह से मार्क करें, that must be on the intersecting point. Means के जिस पॉइंट पर ये दोनों लाइंस इंटरसेक्ट कर रही हैं, क्रॉस इनके ऊपर होना चाहिए. सेम लाइक इफ यू आर मार्किंग ए सर्किल, तो सर्किल आपने इस तरह मार्क करना है कि सर्किल का जो सेंटर है, ट्राई टू फिक्स इट ऑन द इंटरसेक्टिंग पॉइंट. मीन्स के आपने सर्किल को इस तरह ड्रॉ करना है कि सर्किल का जो सेंटर है वो इस इंटरसेक्टिंग पॉइंट के ऊपर आना चाहिए. एंड अदर थिंग इज दैट ये जो सर्किल है, इट शुड नॉट क्रॉस दीज फोर बॉक्सेस. मतलब उसके जो सराउंडिंग के फोर बॉक्सेस हैं, उनको क्रॉस नहीं करना चाहिए. विद इन दोज बॉक्सेस ये सर्किल प्लॉट होना चाहिए. सेम इज फॉर द क्रॉस. क्रॉस भी आपने इस तरह मार्क करना है कि इसके जो सराउंडिंग के बॉक्सेज हैं, उनको ये क्रॉस नहीं करें. ठीक है, सो सेम वे यू हैव टू मार्क all these data, जो भी आपके पास available data points है, आपने उनको mark करना है. Now after marking these data points, next step is that draw the graph. अब graph draw करने का मतलब ये है कि आपने जो points mark किए, जो data points आपने mark किए, you have to join these data points. ठीक है, अब जब आप इनको join करेंगे, तो there are two types of shapes you can obtain in the physics. ठीक है, physics में जब आप graph plot करेंगे, तो आपको दो तरह के shape मिलेंगे. Either you will be having a straight line or you will be having a graph. ठीक है ना, means के आपको या तो जो आप data points plot करेंगे, उनका trend कुछ इस तरह होगा जब आप उनको join करेंगे, you will get a straight line, या फिर उनका trend कुछ इस तरह होगा जब आप उनको join करेंगे, you will be having a curve.
Now, if you are getting a straight line in your graph, so you can extend your graph. Means ke agar, for example, aapke data points kuch is tarah se hain ke you are getting a straight line. Straight line aapke paas tab hogi when these are increasing at a fixed rate, increasing or decreasing at a fixed rate. Matlab agar aap points, data points ko dekhen, jo distance after every 5 seconds, distance is increasing by 1 meter. That means that there is a fixed change in the data points. So, agar ek fixed change aa raha hai throughout your data points, so isse aap apne graph ko extend kar sakte hain. But if there is a need for the extension, aapne usko represent karna hai with a dotted line so that you can identify ke what these are the not actual data points. This is an extension. Means ke extension ka matlab ye hota hai ke isse hum next value ko predict kar sakte hain. Because if values are increasing the fixed rate, means ke agar, for example, if you want to find out what can be the distance at 30 seconds, so we can theoretically find out by finding the trend of the data ke agar har 5 seconds mein there is an increase of 1 meter, so 30 seconds pe distance will be 6 meters. So this is theoretically we can find out from the graph, but this is not you can do with the curve. Agar aapke paas graph mein curve aa raha hai, to is curve ka matlab ye hota hai ki there is a non-linearity in the data points. So agar non-linearity hai, to you cannot predict what will be the next value. Okay, now after that we have the last step, that is providing a descriptive title. Iska matlab ye hota hai ki agar aapke graph mein proper title nahi hai, most of the time title is already available, but agar nahi hai to you have to provide a descriptive title to your graph. Just like, for example, agar hum is graph ko ek proper ek convenient title assign karna chahe, so that can be, it's a distance time graph for an object moving at a constant speed. So this can be a suitable title for this graph. Okay, now these are the some steps which you have to follow while drawing a scientific graph. Now just remember, while dealing with a practical graph, means ke jab aap practical graph draw karte hain, to sometimes aapke paas kuch aisi situation aa jati hai ki jo aapke data points jo aapne mark kiye hain, agar aap unko join karte hain, to you won't be able to identify the trend of the data. Means ke ye data points ko join karne se na to ye straight line banegi na hi ek curve banega. Means ke you won't be able ke what is the trend in data. So in this case, agar aapke paas kuch is tarah ke data points aa jate hain jisse aap properly trend ko identify nahi kar rahe, to we use a method which is called line of best fit. Line of best fit kya hota hai? It's a method of drawing a practical graph जिसमें अगर आपके पास कुछ डेटा पॉइंट्स आपके ग्राफ को डिस्टर्ब कर रहे हैं, तो व्हाट यू कैन डू, यू कैन इग्नोर दोस डेटा पॉइंट्स. और जिन डेटा पॉइंट्स को आप इग्नोर करते हैं, दे आर कॉल्ड आउटलेयर्स. मतलब ये कि दीज आर द आउटलेयर्स या दीज आर द पॉइंट्स विच आर डिस्टर्बिंग द ट्रेंड ऑफ द ग्राफ. तो आप उन पॉइंट्स को व्हाइल ड्राइंग द स्लोप व्हाइल ज्वाइनिंग दीज पॉइंट्स, आप उन पॉइंट्स को स्किप कर सकते हैं फॉर अंडरस्टैंडिंग या फॉर द बेटरमेंट ऑफ योर ट्रेंड ऑफ द ग्राफ. ठीक है, अपने ट्रेंड को प्रॉपर आइडेंटिफाई करने के लिए आप इन पॉइंट्स को स्किप कर सकते हैं. बट इनको स्किप करने का देर इज अगेन देर आर फ्यू रूल्स. अब वो रूल क्या है कि आपने इन पॉइंट्स को इस तरह स्किप करना है कि योर लाइन मस्ट बी बैलेंस्ड. किस तरह बैलेंस होनी चाहिए? जस्ट लाइक इफ यू कंसीडर कि देखिए यहाँ पे देर आर थ्री आउटलेयर्स विच आर अबाउट दिस लाइन एंड देर इज ओनली वन आउटलेयर विच इज बिलो दिस लाइन. सो दिस इज एन इनबैलेंस और यू कैन से इनप्रॉपर वे ऑफ ड्राइंग द ग्राफ. आपने ग्राफ को इस तरह प्लॉट करना है कि अगर आपके पास आउटलेयर्स आ भी रहे, सो देर मस्ट बी बैलेंस. अगर ऊपर की साइड दो आ रहे हैं, तो नीचे की साइड भी दो होने चाहिए. सो दैट विल बी अ प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन ऑफ योर ग्राफ. एंड अदर थिंग इज दैट समटाइम्स ऐसा होता है कि अगर आप डेटा पॉइंट्स को जब प्लॉट करते हैं, तो आफ्टर प्लॉटिंग व्हेन यू जॉइन दीज पॉइंट्स, सो दे डोंट पास फ्रॉम द ओरिजन. सो अगर आपके डेटा पॉइंट्स ओरिजन से पास नहीं कर रहे, सो डोंट फोर्स देम टू पास फ्रॉम द ओरिजन. मतलब ये कि अगर वो एक नॉर्मली आपके डेटा पॉइंट्स कुछ इस तरह से प्लॉट हो रहे हैं कि दे आर पासिंग फ्रॉम द ओरिजन, देन इट्स फाइन. बट अगर वो
ओरिजिन से पास नहीं हो रहे, सो यू डोंट हैव टू फोर्स देम टू पास फ्रॉम द ओरिजिन. आपने ग्राफ इस तरह ड्रॉ करना है विच इज रिप्रेजेंटिंग दीज डेटा पॉइंट्स, ठीक है ना. इट्स नॉट नेसेसरी, मींस इट्स नॉट ऑलवेज नेसेसरी कि ग्राफ जो है हमेशा वो ओरिजिन से पास होना चाहिए. ओके, सो दीज आर द फ्यू थिंग्स विच यू हैव टू कीप इन योर माइंड वाइल प्लॉटिंग अ साइंटिफिक ग्राफ. ओके, नाउ एज वी हैव डिस्कस्ड द मेथड ऑफ प्लॉटिंग ग्राफ, अब हम आते हैं फ्यू प्रैक्टिकल केसेस या द पर्टिकुलर केसेस ऑफ द ग्राफ इन दिस चैप्टर. नाउ द फर्स्ट टाइप ऑफ ग्राफ इज द डिस्टेंस टाइम ग्राफ. सो एज वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड कि इफ यू आर प्लॉटिंग अ डिस्टेंस टाइम ग्राफ तो इसमें जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल होगा दैट इज टाइम. सो अगर ये इंडिपेंडेंट है तो यू हैव टू प्लेस इट ऑन एक्स एक्सिस. सेम लाइक जो डिपेंडेंट वेरिएबल होगा दैट विल बी डिस्टेंस, एंड अगर ये डिपेंडेंट है तो दैट मस्ट बी प्लेस्ड ऑन वाई एक्सिस. नाउ अगर हम इसके स्लोप आइडेंटिफाई करना चाहें तो स्लोप का जो फार्मूला होता है दैट इज चेंज इन वाई एक्सिस डिवाइडेड बाय चेंज इन एक्स एक्सिस. तो अगर हम इसको कंपेयर करें अपने डिस्टेंस टाइम ग्राफ से तो जो चेंज इन वाई एक्सिस है मींस कि ऑन वाई एक्सिस वी हैव डिस्टेंस ट्रैवल्ड वेयर एज ऑन एक्स एक्सिस वी हैव टाइम टेकन. सो द स्लोप ऑफ द डिस्टेंस टाइम ग्राफ इज इक्वल्स टू डिस्टेंस ट्रैवल्ड ओवर टाइम टेकन. सो जस्ट रिकॉल फ्रॉम द कॉन्सेप्ट्स ऑफ काइनेमेटिक्स कि जो डिस्टेंस ट्रैवल्ड ओवर टाइम टेकन होता है दैट इज इक्वल्स टू द स्पीड ऑफ द ऑब्जेक्ट. मींस कि अगर आप डिस्टेंस ट्रैवल्ड को टाइम से डिवाइड करते हैं तो यू गेट अ क्वांटिटी दैट इज कॉल्ड स्पीड. दैट मींस के स्लोप ऑफ द डिस्टेंस टाइम ग्राफ प्रोवाइड्स यू द इंफॉर्मेशन ऑफ द स्पीड. मतलब जिस तरह का स्लोप होगा डिस्टेंस टाइम ग्राफ का दैट विल बी रिप्रेजेंटिंग द ट्रेंड ऑफ द स्पीड ऑफ द ऑब्जेक्ट. अब इसको थोड़ा हम एलेबरेट करते हैं कि हाउ दिस मींस के व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ ट्रेंड्स वी कैन हैव फॉर द डिस्टेंस टाइम ग्राफ. सो एस वी हैव जस्ट डिस्कस्ड कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ का जो स्लोप होता है दैट रिप्रेजेंट्स स्पीड. तो नाउ इफ फॉर एग्जांपल दीज आर द डिफरेंट शेप्स या डिफरेंट ट्रेंड्स, अब इन ट्रेंड्स को हम आइडेंटिफाई करते हैं कि व्हाट दीज ट्रेंड्स आर रिप्रेजेंटिंग अबाउट द या व्हाट दीज ट्रेंड्स आर प्रोवाइडिंग द इंफॉर्मेशन अबाउट द स्पीड. Now, if for example, yeah, if means ke you are getting a horizontal line in your distance time graph, that represents object is not moving. ठीक है ना, अगर आपके पास ग्राफ में डिस्टेंस टाइम ग्राफ में यू आर गेटिंग अ हॉरिजॉन्टल लाइन, सो दैट हॉरिजॉन्टल लाइन रिप्रेजेंट्स के ऑब्जेक्ट इज नॉट मूविंग. बिकॉज अगर डिस्टेंस की वैल्यू चेंज नहीं हो रही दैट मीन्स के ऑब्जेक्ट इज स्टेशनरी. सेम लाइक if you are having a slope non-zero, means ki yahan par slope kya tha, zero tha. If you are having a non-zero slope and that slope is a straight line, straight diagonal line, so this straight diagonal line represents that object is moving at a constant speed. Means ki ye dono cases jo hain that is representing that object is moving at a constant speed. और अगर हम कंपैरेटिवली देखें तो स्लोप जितना शार्प होगा जितना स्टीपर होगा उसमें जो स्पीड की वैल्यू होगी वो भी उतनी ग्रेटर होगी. मींस के अगर हम कंपैरेटिवली देखें दिस स्लोप मींस के दिस स्लोप और दिस ट्रेंड इज रिप्रेजेंटिंग दैट ऑब्जेक्ट इज मूविंग एट अ फास्टर स्पीड एज कंपेयर टू ऑब्जेक्ट मूविंग इन दिस पोर्शन. ओके, सेम लाइक if you are having a curve in your graph, तो ये curve ये represent करता है कि object is moving at a variable speed. Now that variable speed, देखिए variable का मतलब होता है it can be increasing or decreasing. तो अगर if there is an increasing curve, so that represents that speed is increasing. And if speed is increasing, that means the object is accelerating. Same like if there is a decreasing curve, so this decreasing curve represents that speed of the object is decreasing. और अगर स्पीड डिक्रीज हो रही है दैट मींस के देयर इज अ डीसीलरेशन ऑफ द ऑब्जेक्ट. सो दीज आर द डिफरेंट ट्रेंड्स ऑफ द डेटा फ्रॉम द व्हिच वी कैन ऑब्टेन फ्रॉम द डिस्टेंस टाइम ग्राफ. सो लेट्स एलेबोरेट इट्स मोर, थोड़ा सा हम इसको फर्दर एलेबोरेट कर देते हैं कि ये ट्रेंड ये स्लोप से हम स्पीड को किस तरह कंपेयर कर सकते हैं. सो एज ग्रेडियंट और स्लोप ऑफ द डिस्टेंस टाइम ग्राफ रिप्रेजेंट स्पीड, तो जो ट्रेंड स्लोप का होगा वही ट्रेंड स्पीड का होगा. कैसे, फॉर एग्जाम्पल इफ यू कंसीडर पोर्शन वन, तो देखिए पोर्शन वन देर इज एन इंक्रीजिंग कर्व, इट मींस के देर इज एन इंक्रीजिंग स्लोप इन द ग्राफ. तो इफ द स्लोप इज इंक्रीजिंग
दैट मीन्स के स्पीड ऑफ द ऑब्जेक्ट विल ऑल्सो बी इंक्रीजिंग, बिकॉज जो इंफॉर्मेशन ग्रेडियंट की होती है या जो ट्रेंड ग्रेडियंट का होता है इन डिस्टेंस टाइम ग्राफ, वही ट्रेंड रिप्रेजेंट करता है स्पीड को. सेम लाइक इफ यू कंसीडर इन पोर्शन बी, तो देखें देयर इज अ स्ट्रेट डायगोनल लाइन इन पोर्शन बी. तो स्ट्रेट डायगोनल लाइन का मतलब ये है कि देयर इज अ कॉन्स्टेंट स्लोप थ्रू आउट दिस पोर्शन. सो अगर स्लोप कॉन्स्टेंट है दैट मीन्स के इन दिस पोर्शन ऑब्जेक्ट इज मूविंग एट अ कॉन्स्टेंट स्पीड. Okay, now if we consider in portion C, तो देखें there is a decreasing slope. यहाँ पर slope क्या हो रहा है? Decrease हो रहा है. So decreasing slope will represent speed is also decreasing. And same way in portion D, there is a zero slope because phi axis की value change नहीं हो रही. That means के zero slope, and zero slope is representing that object is stationary. It's not moving. Okay. Now let's consider few particular cases of the distance time graph. हम separately discuss कर लेते हैं. Now it's very important कि you must properly have an idea what is the shape of the graph for different cases. मतलब object की moment के हिसाब से जो distance time graph या जो different हम graph discuss करेंगे, तो you must have an idea. You must remember the shape of the graph. This is very important. So let's start. कि in first case, if object is at rest. ऑब्जेक्ट एट रेस्ट का मतलब है मींस के ऑब्जेक्ट माइट हैव कवर्ड सम डिस्टेंस. आफ्टर दैट नाउ ऑब्जेक्ट इज नॉट मूविंग. तो जब ऑब्जेक्ट मूव नहीं कर रहा, इट मींस के जितनी देर के लिए वो मूव नहीं करेगा, फॉर दैट इंटरवल देयर इज नो चेंज इन द डिस्टेंस. सो इफ देयर इज नो चेंज, सो दिस इज रिप्रेजेंटेड बाय अ स्ट्रेट हॉरिजॉन्टल लाइन. सो इन डिस्टेंस टाइम ग्राफ, स्ट्रेट हॉरिजॉन्टल लाइन रिप्रेजेंट्स दैट ऑब्जेक्ट इज स्टेशनरी व्हिच इज नॉट. Okay. Now in second case, if object is moving at a constant speed, so just recall from the concept of kinematics, constant या uniform speed का मतलब ये होता है object covers equal distance in equal amount of time या equal distance per unit time. That means के अगर object move कर रहा है, means के अगर वो constant speed के साथ move करेगा, so in every particular amount of time, in same interval, it will cover same distance. तो इसका मतलब ये होगा कि यहाँ पर जो slope होगी, that will be a constant slope. Previous case में slope zero था, now we have a constant slope. और भी अगर हम इसको in terms of shape आप इसको identify करें, so if you are having a straight diagonal line in the distance time graph, so that represents that object is moving at a constant speed. Okay. Now in next case, if object is moving at a variable speed. Now variable का मतलब होता है change होना, means के speed which is changing. So that change can be increasing or it can be decreasing as well. So far, अभी हम first we discuss कि if speed is increasing, तो what should be the trend of the या the shape of the graph. अब देखें increasing speed का मतलब ये होगा कि previously means के when object started moving, so previously जब उसकी speed कम होगी, तो in particular amount of time it will cover less distance. So जैसे जैसे उसकी speed increase होती जाएगी, so for means के as time passes, तो इसका जो covering distance होगा वो भी greater होता जाएगा. तो covering distance greater होने का मतलब ये इसके जो slope होगी उसकी value भी greater होती जाएगी. So increase slope is represented by a increasing curve. So this is the shape when object is moving with an increasing speed. Same way, if object is moving with a decreasing speed, तो decreasing speed में simply क्या होगा कि slope will be decreasing, means के graph का जो shape होगा, it will be a decreasing curve. That means के previously जब speed ज़्यादा थी, तो object might have covered more distance in same particular amount of time. Now as time passes, अगर speed decrease होगी, तो इसका जो covering distance होगा, वो भी time के साथ decrease होता जाएगा. Okay? Now as we have discussed the distance time graph, now let's move to the next type of graph, that is speed time graph. Now same way, if we draw a speed time graph, so if we compare time and speed, so again time is an independent quantity, so that we that will be placed on x-axis, and speed is a dependent quantity, so that will be placed on y-axis. Now, अगर हम यहाँ पे slope find out करना चाहें, so we have again same formula for the slope, that is change in y-axis divided by change in x-axis.
So in this case, on y-axis we have speed and on x-axis we have time. So slope will become change in speed divided by time taken. अब ये जो स्पीड होती है, that is the magnitude of the velocity. So we can also write it as change in magnitude of velocity divided by time taken. So again, just recall your concepts from the kinematics कि ये जो change in velocity per unit time होती है, that is called acceleration. That means के जो slope of speed time graph है, that provides the information of acceleration. ठीक है ना? जो distance time graph का जो slope होता है, it provides the information of speed. Same like the slope of speed time graph provides the information of acceleration. Okay? अब हम इस shape को या strands को हम थोड़ा elaborate करते हैं कि what different shapes will identify about the speed and acceleration. Okay? Now it's mentioned velocity versus time. Just remember this thing. यहाँ पे velocity का मतलब है magnitude of velocity. It means के actually it is representing the speed time. It's not velocity. Means के यहाँ पे क्या होगा? It's actually a speed time graph. But as speed is the magnitude of velocity, so sometimes we write it as an velocity. Okay? Now first of all, if you consider portion A, तो portion A में देखें, there is an straight diagonal line. स्ट्रेट डायगोनल लाइन का मतलब यह है कि यहाँ पर जो ग्रेडियंट होगा, इट विल बी अ कांस्टेंट ग्रेडियंट एंड इट्स अ पॉजिटिव, बिकॉज़ वैल्यूज इंक्रीज हो रही हैं, सो देयर इज अ पॉजिटिव ग्रेडियंट. पॉजिटिव ग्रेडियंट, और यहाँ पे अगर आप वेलोसिटी को देखें तो दैट इज इंक्रीज. सो अगर ये ग्रेडियंट एज इन केस ऑफ डिस्टेंस टाइम ग्राफ, ग्रेडियंट वॉज प्रोवाइडिंग द इन्फॉर्मेशन ऑफ स्पीड, सो इन दिस केस ग्रेडियंट इज प्रोवाइडिंग द इन्फॉर्मेशन ऑफ एक्सेलरेशन. इट मीन्स के जो ट्रेंड ग्रेडियंट का होगा वही ट्रेंड एक्सेलरेशन का होगा. सो इन पोर्शन ए, इफ द ग्रेडियंट इज पॉजिटिव एंड स्पीड इज इंक्रीजिंग, सो दैट इज कॉल्ड अ पॉजिटिव एक्सेलरेशन. सो जस्ट रिकॉल योर कॉन्सेप्ट्स कि देखिए जब स्पीड इंक्रीज होती है, सो इन दिस केस वी हैव एक्सेलरेशन एंड दैट एक्सेलरेशन इज कॉल्ड अ पॉजिटिव एक्सेलरेशन. ओके, नाउ इन पोर्शन बी, नाउ पोर्शन बी इज रिप्रेजेंटिंग दैट ऑब्जेक्ट इज मूविंग एट अ कॉन्स्टेंट स्पीड. दैट डजंट मीन कि ऑब्जेक्ट इज स्टॉप. ठीक है ना, ये केस ऑफ डिस्टेंस टाइम ग्राफ में अगर इफ यू आर हैविंग अ हॉरिजॉन्टल लाइन, सो दैट वॉज रिप्रेजेंटिंग ऑब्जेक्ट इज नॉट मूविंग. But in case of speed time graph, if you are having a horizontal line, that means के object is moving at a constant speed. So constant speed का मतलब है यहाँ पर जो gradient होगा, slope होगा, that is zero. Because again, if y-axis की value change नहीं हो रही, that means के gradient will be zero. Again, if you compare it with the concepts of kinematics, अगर constant speed के साथ जब object move करता है, that means के there is no acceleration. एक्सेलरेशन का मतलब होता है चेंज इन वेलोसिटी. सो अगर यहाँ पर वेलोसिटी चेंज नहीं हो रही, दैट मींस के देयर इज जीरो एक्सेलरेशन और देयर इज नो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस्ड. ओके, सेम वे इन पोर्शन सी अगर आप देखें, अगेन ऑब्जेक्ट इज मूविंग एट अ कांस्टेंट स्पीड बट दैट स्पीड इज डिक्रीजिंग. सो दैट मींस के इस केस में जो ग्रेडियंट होगा, दैट इज अ नेगेटिव ग्रेडियंट. ठीक है, वैल्यूज डिक्रीज हो रही है, सो दैट विल बी अ नेगेटिव ग्रेडियंट. सो नेगेटिव ग्रेडियंट विल रिप्रेजेंट नेगेटिव एक्सेलरेशन और दिस इज अ डिसीलरेशन. अगेन देखें, जब स्पीड डिक्रीज होती है, सो इन दैट केस वी गेट डिसीलरेशन. सो दिस पोर्शन सी इज रिप्रेजेंटिंग अ डिसीलरेशन. सो नाउ एज आई टोल्ड यू कि आपको प्रॉपर शेप पता होना चाहिए, जो जस्ट ट्राई टू आइडेंटिफाई कि अगर डिसीलरेशन का ग्राफ होगा तो इट विल बी अ डिक्रीजिंग लाइन. मींस के वेलोसिटी टाइम ग्राफ में इफ यू वांट टू नो कि हाउ डिसीलरेशन विल बी रिप्रेजेंटेड, सो दैट विल बी अ डिक्रीजिंग ग्राफ या डिक्रीजिंग स्लोप या नेगेटिव स्लोप. ओके, नाउ इन पोर्शन डी, एस नाउ ऑब्जेक्ट हैज स्टॉप्ड. अब आप देखें स्पीड या वेलोसिटी की वैल्यू जीरो हो रही है, इट मींस के ऑब्जेक्ट हैज स्टॉप्ड. सो अगर ऑब्जेक्ट स्टॉप कर देगा, इट्स नॉट मूविंग, सो इट्स ग्रेडियंट विल बी जीरो. एंड सेम वे अगर ऑब्जेक्ट मूव नहीं कर रहा, सो डेफिनेटली इट्स एक्सेलरेशन विल आल्सो बी जीरो. ओके, नाउ अब हम थोड़ा सा देख लेते हैं कि वेयर वी कैन हैव एक्सेलरेशन ग्रेटर एंड वेयर कैन वी हैव एक्सेलरेशन स्मॉलर. मतलब अगर हम कंपैरेटिवली देखना चाहें एक्सेलरेशन को फ्रॉम द ग्राफ, सो हमें कैसे पता चलेगा. सो अगेन द शार्पनेस और द स्टीपनेस ऑफ द ग्राफ जो होती है, दैट विल इंडिकेट द
अमाउंट ऑफ एक्सेलरेशन, मींस के जहां पर ग्राफ जितना ज्यादा स्टीपर होगा दैट मींस के वहां पर एक्सेलरेशन उतनी ग्रेटर होगी. अगेन दिस इज इंपॉर्टेंट एज एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू, बिकॉज इस तरह के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में. यू हैव यू आर गिवन अ ग्राफ एंड यू हैव टू फाइंड आउट इन विच पोर्शन ऑब्जेक्ट इज मूव विद अ ग्रेटर स्पीड और ग्रेटर एक्सेलरेशन. सो जस्ट रिमेंबर, जहां पर स्लोप, इफ इट्स अ वेलोसिटी और स्पीड टाइम ग्राफ, जहां पर स्लोप स्टीपर होगा सो वहां पर एक्सेलरेशन ग्रेटर होगी. मींस के इफ यू कंपेयर स्लोप एट ए एंड सी, तो ए में देखें स्लोप जो है दैट इज शार्पर और स्टीपर, दैट मींस के ए की जो एक्सेलरेशन होगी दैट इज ग्रेटर देन एक्सेलरेशन एट पॉइंट सी. सॉरी इट्स नॉट बी बट एट दिस इज एट पॉइंट सी. एट बी जो होगी देयर इज नो एक्सेलरेशन बिकॉज यहां पर कांस्टेंट वेलोसिटी है, एंड एट डी इट इज डीसेलरेटिंग. ओके, अब हम आते हैं थोड़े से पर्टिकुलर उनके केसेस देख लेते हैं. नाउ फर्स्ट केस इज दैट ऑब्जेक्ट इज एट रेस्ट. सो जस्ट ट्राई टू आइडेंटिफाई कि देखें जब डिस्टेंस टाइम ग्राफ था तो इट वाज रिप्रेजेंटेड बाय हॉरिजॉन्टल लाइन व्हिच वाज अबव द एक्स एक्सिस. बट व्हेन देयर इज अ स्पीड टाइम ग्राफ, अगेन जस्ट रिमेंबर कि वेलोसिटी मींस के यहां पर वेलोसिटी का मतलब होगा मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी एंड दैट इज स्पीड. So if object is at rest, it means के उसकी जो speed होगी वो zero होगी. So that will be represented a straight line at x-axis. मतलब उसकी जो y-axis की value होगी वो zero हो जाएगी. Time because it's independent ये pass होता रहेगा. But if object is not moving, तो उसकी जो velocity या speed होगी that will be zero. Same like in next case we have, if object is moving at a constant speed. A constant speed का मतलब ये zero acceleration. So just consider this example. अगर object एक constant speed के साथ move करता है, that means के उसकी जो acceleration होती है, वो zero होती है. और constant speed का मतलब ये throughout the journey there is no change in its speed. Means के उसकी जो y-axis के value होगी, that is same. So it will be represented by a straight horizontal line above the x-axis. Now just to try to identify the shapes. अब देखें distance time graph में यही वाला शेप रिप्रेजेंट कर रहा था ऑब्जेक्ट एट रेस्ट, बट इन स्पीड टाइम ग्राफ दिस शेप इज रिप्रेजेंटिंग ऑब्जेक्ट मूविंग विद अ कांस्टेंट स्पीड. नाउ इन नेक्स्ट केस नाउ वील सी के इफ ऑब्जेक्ट इज मूविंग विद एन कांस्टेंटली इंक्रीजिंग, मतलब नाउ वी आर डिस्कसिंग द केस ऑफ वेरिएबल स्पीड्स. नाउ वेरिएबल स्पीड कैन हैव डिफरेंट कैटेगरीज या डिफरेंट सब टाइप्स. फर्स्ट इज दैट अगर स्पीड इंक्रीज हो रही है and it is increasing at a constant rate. So agar speed increase hoti at constant rate, so just consider this example. If you find the acceleration, so you get a same value of acceleration everywhere. Previous case mein acceleration zero thi, but in this case there is a non-zero acceleration. But agar aap every point pe acceleration find karenge, to you will get a constant acceleration ya uniform acceleration. So uniform acceleration ya speed is increasing at a constant rate means ke जो चेंज होगा फॉर द सेम पर्टिकुलर ऑफ टाइम, स्पीड में जो चेंज होगा वो भी सेम अमाउंट के साथ इंक्रीज होगा. सो दैट विल बी रिप्रेजेंटेड अ हॉरिजॉन्टल सॉरी डायगोनल स्ट्रेट लाइन. सो इन स्पीड टाइम ग्राफ डायगोनल स्ट्रेट लाइन रिप्रेजेंट ऑब्जेक्ट इज मूविंग विद अ कॉन्स्टेंटली इंक्रीजिंग स्पीड. अब हम आते हैं कि अगर ये स्पीड कॉन्स्टेंटली इंक्रीजिंग के बजाय कॉन्स्टेंटली डिक्रीजिंग हो, means के acceleration के बजाय that will be a deceleration. So how it will look like? Now in this case, again there is a fixed means के there is a fixed amount of change in the speed for fixed interval of time. But ये change इस तरह है कि at the start of time speed is greater. जैसे जैसे टाइम पास हो रहा है ये स्पीड की वैल्यू रिड्यूस हो रही है. तो दिस रिड्यूसिंग स्पीड विल हैविंग अ डिक्रीजिंग कर्व, मींस के इफ यू आर हैविंग अ अगेन डिक्रीजिंग डायगोनल लाइन या डिक्रीजिंग स्लोप कांस्टेंट स्लोप बट डिक्रीजिंग मींस के रेट के साथ, सो दैट विल रिप्रेजेंट ऑब्जेक्ट मूविंग विद अ डिक्रीजिंग स्पीड बट एट अ कांस्टेंटली डिक्रीजिंग स्पीड. अब ये जो दो केसेस हमने डिस्कस किए हैं दे आर फॉर द कांस्टेंटली इंक्रीजिंग एंड कांस्टेंटली डिक्रीजिंग. नाउ डिस्कस कि अगर ऑब्जेक्ट में जो स्पीड में इंक्रीज या डिक्रीज आ रहा है वो एक वेरिएबल रेट के साथ हो. वेरिएबल रेट का मतलब होगा अगर ये वेरिएबल रेट के साथ इंक्रीज होगा तो इसमें जो एक्सेलरेशन प्रोड्यूस होगी दैट इज कॉल्ड नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन.
तो नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का मतलब ये है कि अब उसमें जो चेंज आ रहा है वेलोसिटी में या उसके वेलोसिटी के मैग्नीट्यूड में, दैट इज नॉट फिक्स्ड एट एवरी पॉइंट, कहीं पे वो ज्यादा होगा कहीं पे वो कम होगा. सो इस केस में अगर आप इसका ग्राफ प्लॉट करेंगे, सो दैट विल बी एन इंक्रीजिंग कर्व. इंक्रीजिंग कर्व ये रिप्रेजेंट कर रहा है स्पीड इंक्रीज तो हो रही है बट इट इज इंक्रीजिंग एट अ वेरिएबल रेट. सिमिलरली इफ स्पीड इज डिक्रीजिंग एट अ वेरिएबल रेट, तो ये जो डिक्रीजिंग एट वेरिएबल रेट होगा, सो अगेन इट विल लुक लाइक दिस कि देयर विल बी अ डिक्रीजिंग कर्व. प्रीवियस केस में क्या था, डिक्रीजिंग स्ट्रेट लाइन. नाउ इन दिस केस बिकॉज दिस इज ए नॉन यूनिफॉर्मली डिक्रीजिंग स्पीड, सो दैट विल बी अ डिक्रीजिंग कर्व. सो दिस इज हाउ दिस ग्राफ विल लुक लाइक. नाउ देयर इज अ कंपैरिजन ऑफ द डिस्टेंस टाइम एंड स्पीड टाइम. जो जो हमने केसेस डिस्कस किए हैं उनको थोड़ा सा कंपेयर कर लेते हैं, बिकॉज यू मस्ट हैव एन आइडिया कि फॉर द सेम केस मीन्स के अगर ऑब्जेक्ट रेस में, how its distance time graph will look like and how its speed time graph. So this is very important. ki dekhiye jab object race mein hota hai ya jitne bhi cases hain, you have to must have a proper idea ki how their graphs will look like. So let's discuss ki agar object race mein hai to distance time graph mein jo hoga it will be a horizontal line above x axis. Same like for the speed time graph it will be a horizontal line but it is on the x axis. Okay. Now if object is moving with a uniform speed, so it means it will cover equal distance in equal amount of time, so distance increase hoga at a fixed rate. But as this is a speed time graph, so uniform speed ka matlab hai throughout journey speed constant hogi, so it constant speed will be represented a straight horizontal line along the x axis. Okay. Now in third case, object moves with an uniformly increasing speed. So uniformly increasing speed it means ke एट इनिशियल स्टेज ऑब्जेक्ट का जो कवरिंग डिस्टेंस होगा वो कम होगा, जैसे जैसे स्पीड इंक्रीज होती जाती है ऑब्जेक्ट का कवरिंग डिस्टेंस भी ज्यादा होता जाएगा. सो देयर विल बी एन इंक्रीजिंग कर्व इन डिस्टेंस टाइम ग्राफ. बट फॉर द स्पीड टाइम ग्राफ बिकॉज इट्स इंक्रीजिंग एट अ कॉन्स्टेंट रेट, सो देयर विल बी अ स्ट्रेट डायगोनल लाइन. नाउ फॉर द नेक्स्ट केस इफ ऑब्जेक्ट इज मूविंग विद अ नॉन यूनिफॉर्मली इंक्रीजिंग, जस्ट रिमेंबर वन थिंग कि अगर स्पीड इंक्रीज हो रही है चाहे वो यूनिफॉर्म रेट के साथ हो चाहे नॉन यूनिफॉर्म रेट के साथ हो, तो उसमें जो डिस्टेंस टाइम ग्राफ का शेप होगा दैट विल बी सेम. मतलब ये कि अगर डिस्टेंस इंक्रीज हो रहा है तो मीन्स के अगर स्पीड इंक्रीज हो रही है चाहे वो कॉन्स्टेंट रेट के साथ इंक्रीज हो चाहे वेरिएबल रेट के साथ, इन बोथ केसेस जो डिस्टेंस होगा जैसे जैसे टाइम गुजरता जाएगा फॉर सेम पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ टाइम डिस्टेंस जो होगा ज़्यादा होता जाएगा. सो डिस्टेंस टाइम ग्राफ विल लुक लाइक सेम फॉर बोथ केसेस. ठीक है, इसी तरह जो स्पीड टाइम ग्राफ होगा इन दिस केस देयर विल बी अ इंक्रीजिंग कर्व बिकॉज नाउ स्पीड इज इंक्रीजिंग एट अ वेरिएबल रेट. नाउ फॉर द नेक्स्ट केस if speed is decreasing at a uniform rate, so decreasing ka matlab hai previously object will cover more distance in same particular amount of time, to jaise jaise speed decrease hoti jayegi object ka jo covering distance hai wo bhi decrease hota jayega, so there will be a decreasing curve. ab ye jo curve hai again for the distance time graph it will be same for both cases, chahe speed decrease ho rahi hai at a constant rate ya fir it's decrease ho rahi hai at a variable rate. बट जो स्पीड टाइम ग्राफ होगा अगर कॉन्स्टेंट रेस के साथ डीसीलरेशन हो रही है तो इट विल बी अ स्ट्रेट लाइन, और अगर ये वेरिएबल रेट के साथ डीसीलरेशन हो रही है सो देयर विल बी अ डायगोनल, सॉरी देयर विल बी अ कर्व. ओके, सो दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ ग्राफ्स फॉर द डिस्टेंस टाइम एंड स्पीड टाइम. देखिए एज वी हैव डिस्कस्ड डिस्टेंस टाइम एंड स्पीड टाइम, अब हम कंपेयर करते हैं कि हाउ अ डिस्टेंस टाइम ग्राफ डिफर्स फ्रॉम displacement time graph, same way how a speed time graph differs from the velocity time graph. Because just keep in your mind that distance and speed they are the scalars, whereas displacement and velocity they are the vectors. Okay, so just consider this example that there is a ball and you throw the ball at some particular height. Let's say you are throwing a ball at time t, and after 5 seconds this ball reaches to its maximum height and that height is 20 meters. Now after 5 seconds it returns back to the ground, and in total 10 seconds means ke when time is 10 seconds it hits the ground again. So we have to means ke this is the
this is an example. We have to plot the distance time, displacement time, speed time, velocity time graph for this example, okay? So let's start with the distance time graph. Now just consider, when you throw the ball upward, so what will happen? This ball will start covering the distance, ठीक है ना? Up to 5 seconds. Let's consider in first half, हम देखते हैं, 0 से लेके 5 seconds तक, how much distance it will cover? So that is the height, and वो height कितनी है? 20 meters. Means के जो maximum height है, that is 20 meter. That means के in first 5 seconds, this ball will cover a distance of 20 meters. Okay, so on x-axis we have 5, on y-axis, which is representing distance, we have a value 20. अब हम देखते हैं what will happen when ball will return back. अब आप देखें, after 5 seconds, this ball is returning back. But just keep this thing in your mind, कि distance is a scalar quantity, and distance होता क्या है? It's the total length traveled, irrespective of its direction. मतलब ये कि distance में सिंपली वी फाइंड आउट कि इस ऑब्जेक्ट ने टोटल कितनी लेंथ ट्रैवल की है. सो नाउ एस अप टू 5 सेकेंड्स इट हैज़ कवर्ड अ लेंथ ऑफ 20 मीटर्स. सो जब ये रिटर्न बैक होके दोबारा जब ग्राउंड तक आएगा, इट मीन्स के इट विल कवर मोर 20 मीटर्स. तो इसकी जो टोटल लेंथ या जो टोटल डिस्टेंस होगा, दैट विल बी 40 मीटर्स इन 10 सेकेंड्स. मीन्स के जब ये ग्राउंड को हिट करेगा आफ्टर 10 सेकेंड्स, इसका जो टोटल डिस्टेंस होगा, दैट विल बी 40 meters. So this is the distance time graph. अब हम आते हैं for the displacement time graph. अब देखें, just recall your concept from the kinematics, कि अगर object means जब तक object अपनी direction change नहीं करेगा, till that point इसकी distance और displacement की value जो होगी वो same होगी. Means के displacement तब change होगा जब object अपनी direction change करता है. जब तक वो same direction में move कर रहा है, तो जितना उसका displacement distance होगा, उतना ही उसका displacement होगा. That means के in first half from 0 to 5 seconds object is not changing its direction. That means के जो इसका distance था, वही इसका डिस्प्लेसमेंट होगा. सो अगर डिस्टेंस इन फर्स्ट 5 सेकंड्स वर 20 मीटर्स, सो डिस्प्लेसमेंट भी 20 मीटर्स था होगा. सॉरी, अब हम देखते हैं कि व्हाट विल हैपन आफ्टर 5 सेकंड्स. अब आप देखें, व्हेन दिस बॉल विल रीच टू इट्स मैक्सिमम हाइट, नाउ इट्स रिटर्निंग बैक. मींस के नाउ इट विल चेंज इट्स डायरेक्शन. अब इसकी डायरेक्शन ओपोजिट हो गई. अब ये डायरेक्शन ओपोजिट होने का मतलब ये, नाउ दिस बॉल इज कमिंग क्लोजर टू इट्स स्टार्टिंग पॉइंट. तो जब ऑब्जेक्ट अपनी स्टार्टिंग पॉइंट की तरफ आता है, उसके क्लोजर आता है, तो डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू क्या होती है? वो रिड्यूस होती जाती है, बिकॉज डिस्प्लेसमेंट इज द शॉर्टेस्ट डिस्टेंस बिटवीन स्टार्टिंग एंड एंडिंग पॉइंट. तो अगर जैसे जैसे बॉल ये नीचे की तरफ आता जाएगा, इसकी स्टार्टिंग पॉइंट से इसका जो डिस्टेंस है वो कम होता जाएगा, दैट मीन्स कि अब इसका डिस्प्लेसमेंट क्या होगा? रिड्यूस होना स्टार्ट होगा. एंड व्हेन इट विल हिट द ग्राउंड, अब देखें इसकी स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट सेम है, तो इस केस में अब क्या होगा? इसका डिस्प्लेसमेंट विल बिकम जीरो. दैट मींस के जब ये बॉल यहां से रिटर्न बैक करेगा, मींस के फॉर द नेक्स्ट 5 सेकंड्स, इसका डिस्प्लेसमेंट जो होगा, दैट विल स्टार्ट रिड्यूसिंग फ्रॉम 20 एंड इट विल बिकम जीरो आफ्टर 10 सेकंड्स. मींस के जब ये बॉल ग्राउंड को हिट करेगा, सो इसका डिस्प्लेसमेंट विल बिकम जीरो. सो दिस इज हाउ डिस्प्लेसमेंट ग्राफ विल लुक लाइक. अब हम आते हैं इट्स स्पीड टाइम ग्राफ. नाउ जस्ट कंसीडर के व्हेन यू थ्रो द बॉल, सो जब आप बॉल को थ्रो करेंगे, तो इट विल हैव इट्स मैक्सिमम स्पीड. जितनी फोर्स के साथ थ्रो करेंगे, डिपेंडिंग ऑन दैट फोर्स एंड डिपेंडिंग ऑन द मास ऑफ द बॉल, इसकी जो स्पीड होगी, दैट विल बी अ मैक्सिमम. इट विल, लेट्स से, लेट्स कंसीडर वी आर रिप्रेजेंटिंग दिस स्पीड एज अ वी. सो इट विल मूव विद सम स्पीड वी. बट जैसे जैसे ऊपर चलता जाएगा, इसकी स्पीड रिड्यूस होती जाएगी. बिकॉज ऑफ द फोर्सेस एक्टिंग ऑन इट, इसकी जो स्पीड होगी वो रिड्यूस होती जाएगी. ये रिड्यूस होते होते जब ये मैक्सिमम हाइट पे पहुंचेगा, तो इट्स स्पीड विल बिकम जीरो. ठीक है ना बेटा? इट मींस के इन फर्स्ट हाफ अगर हम इसकी स्पीड फाइंड आउट करना चाहें, सो दैट इज डिक्रीजिंग फ्रॉम वी टू जीरो. मीन्स के इनिशियली जब आपने बॉल को थ्रो किया विद सम स्पीड वी, जब ये मैक्सिमम हाइट पे पहुंचेगा आफ्टर 5 सेकंड्स, तो इसकी स्पीड हो जाएगी जीरो. सो इट मीन्स के इन फर्स्ट हाफ इट्स स्पीड विल बिकम फ्रॉम इस स्पीड विल रिड्यूस फ्रॉम मैक्सिमम टू जीरो. अब हम देखते हैं कि व्हाट विल हैपन इन द नेक्स्ट हाफ.
अब देखिए जब बॉल ये रिटर्न बैक करेगा, सो नाउ दिस बॉल इज कमिंग क्लोजर टू द अर्थ या कमिंग क्लोजर टू द ग्राउंड, इट मीन्स कि अब इसके पास इसके ऊपर जो फोर्स ऑफ ग्रेविटी एक्ट करेगी दैट विल बी ग्रेटर। तो इससे क्या होगा कि नाउ अब जो बॉल की स्पीड जीरो हो गई थी, अब वो दोबारा स्पीड इंक्रीज होना स्टार्ट होगी एंड इट विल अचीव और इट विल ऑब्टेन मैक्सिमम स्पीड जस्ट बिफोर हिटिंग द ग्राउंड। जिस तरह अगर हम बाकी फैक्टर्स को, एयर रेजिस्टेंस या बाकी फैक्टर को इग्नोर कर दें, तो वी कैन से दैट व्हेन दिस बॉल विल रिटर्न बैक, सो जस्ट बिफोर हिटिंग द ग्राउंड इट विल ऑब्टेन इट्स मैक्सिमम स्पीड, सो दैट वॉज वी। इसका मतलब ये है कि इन नेक्स्ट हाफ मीन्स के फ्रॉम आफ्टर 5 सेकेंड्स जब ये बॉल रिटर्न बैक होगा तो 5 से 10 सेकेंड्स तक इसकी स्पीड दोबारा जीरो से मैक्सिमम तक जाएगी। सो दिस इज हाउ इट्स स्पीड विल लुक लाइक। ओके, सो दिस इज इट्स स्पीड टाइम ग्राफ। अब हम आते हैं हाउ इट्स वेलोसिटी टाइम ग्राफ विल लुक लाइक। सो एज आई टोल्ड यू, जस्ट कीप इन योर दिस थिंग इन योर माइंड कि वेलोसिटी इज अ वेक्टर, सो इफ इट्स अ वेक्टर सो यू हैव टू कीप द डायरेक्शन योर माइंड एज वेल, ठीक है ना। अब हम देखते हैं कि क्या होगा। अब देखें, एज इन केस ऑफ डिस्टेंस एंड डिस्प्लेसमेंट, जब तक ऑब्जेक्ट ने अपनी डायरेक्शन चेंज नहीं की थी तो जो उसका डिस्टेंस था वही डिस्प्लेसमेंट था। तो सेम वे, जब तक ऑब्जेक्ट अपनी डायरेक्शन चेंज नहीं करेगा तो जो उसकी स्पीड थी वही उसकी वेलोसिटी होगी। सो इन फर्स्ट हाफ वेलोसिटी विल लुक लाइक सेम एज इट्स स्पीड, इट्स विल रिड्यूस फ्रॉम वी टू जीरो। अब हम देखते हैं कि व्हाट विल हैपन इन द नेक्स्ट हाफ। अब देखें, व्हेन दिस बॉल विल रिटर्न बैक दैट मीन्स के नाउ बॉल इज मूविंग इन ऑपोजिट डायरेक्शन। तो जब ये ऑपोजिट डायरेक्शन में मूव करेगा तो इट मीन्स के अगर आपने इस अपवर्ड डायरेक्शन को अगर आपने पॉजिटिव कंसीडर किया है, सो यू हैव टू कंसीडर दिस डाउनवर्ड डायरेक्शन एज नेगेटिव। मीन्स के वेलोसिटी, बिकॉज इट्स अ वेक्टर क्वांटिटी और इसका जो मैग्नीट्यूड होता है दैट इज सेम एज स्पीड, मतलब ये कि इसका मैग्नीट्यूड जो होगा वो दोबारा जीरो से मैक्सिमम तक इंक्रीज करेगा, बट बिकॉज इट्स अ वेलोसिटी सो अब हमने इसको डायरेक्शन को भी कंसिडर करना है, तो इसकी जो डायरेक्शन होगी दैट इज ऑपोजिट, तो हमने अपवर्ड को पॉजिटिव कंसिडर किया है तो डाउनवर्ड को हमने नेगेटिव कंसिडर करना है। दैट मीन्स कि नाउ इट्स स्पीड विल इंक्रीज बट इन नेगेटिव डायरेक्शन। सो दिस इज हाउ इट्स वेलोसिटी ग्राफ विल लुक लाइक, मतलब जीरो से फाइव तक व्हेन बॉल वॉज मूविंग अपवर्ड सो इसकी वेलोसिटी पॉजिटिव होगी, जब बॉल डाउनवर्ड मूव करेगा तो इसकी वेलोसिटी होगी नेगेटिव। ओके, अब हम इनको थोड़ा सा कंपेयर कर लेते हैं। अब आप देखें, यू कैन क्लियरली हैव एन आइडिया कि व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन डिस्टेंस टाइम एंड डिस्प्लेसमेंट टाइम, सेम लाइक हाउ कैन यू डिफरेंशिएट अ स्पीड टाइम एंड वेलोसिटी टाइम ग्राफ फॉर द सेम ऑब्जेक्ट। ओके, नाउ लेट्स डिस्कस कि वट डिफरेंट इंफॉर्मेशन वी कैन ऑब्टेन फ्रॉम द ग्राफ। सो दैट प्रोसेस मीन्स के जो हम इंफॉर्मेशन ऑब्टेन करते हैं दैट इज कॉल्ड एन इंटरप्रेटिंग ग्राफ। अब हम ग्राफ को डिफरेंट वेज में इंटरप्रेट कर सकते हैं। नाउ किस तरह हम इंटरप्रेट कर सकते हैं? नाउ एज वी हैव डिस्कस्ड कि अगर जो डिस्टेंस टाइम ग्राफ होता है, द स्लोप ऑफ द डिस्टेंस टाइम ग्राफ प्रोवाइड्स द इंफॉर्मेशन ऑफ द स्पीड। सेम लाइक जो स्लोप ऑफ स्पीड टाइम ग्राफ होता है that provides the information of acceleration. अब ये acceleration की information provide करने के अलावा there is one more important point related to the speed time graph, that is जो area of the speed time graph होता है that provides the total distance traveled. This is very important point. कि देखें, अगर आप ये find out means कि if you have a speed time graph and you want to find out how much distance object has traveled, so that you can find this by finding the area of the graph. Okay, so we'll be solving example, then you will an idea ki how this point means ki how this area is calculated, how this distance traveled is calculated using area. So let's consider one example. In this example you are given a graph and you have to describe the graph, means ke jo aapko graph given hai aapne ye batana hai ye graph aapko kis tarah ki information provide kar raha hai. Now while interpreting the graph, first step is that you have to identify the type of graph, matlab ye aapne ye identify karna hai ke whether it's a distance time graph, displacement time graph, speed time graph or it's a velocity time graph. Okay, so in this case we are given a
displacement time graph. कैसे पता चला? On x axis we have time, on y axis we have displacement. So this is a displacement time graph. अब हम इस graph को describe करते हैं. अब हम इसको portions में divide कर देते हैं. Let's say the first portion that is from 0 to O to A. तो अगर हम इस portion को describe करना चाहें, so in this portion because displacement is increasing continuously, so that means के ऑब्जेक्ट इज मूविंग एट अ कॉन्स्टेंट स्पीड. आप देखें डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू कॉन्स्टेंट रेट के साथ इंक्रीज हो रही है, दैट रिप्रेजेंट्स दैट ऑब्जेक्ट इज मूविंग एट अ कॉन्स्टेंट वेलोसिटी. तो अगर हम उस कॉन्स्टेंट वेलोसिटी को कैलकुलेट करना चाहें फ्रॉम द ग्राफ, सो वो भी हम कैलकुलेट कर सकते हैं. कैसे करेंगे? देखें वेलोसिटी का फार्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम या डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम. सो हाउ मच डिस्टेंस वी हैव कवर्ड, दैट इज 4 मीटर्स. एंड ये 4 मीटर कितने टाइम में कवर कर रही है, दैट इज 2 सेकेंड्स. सो वी कैन फाइंड आउट इट्स वेलोसिटी और इट्स स्पीड, दैट इज 2 मीटर्स पर सेकेंड. नाउ एज दिस इज अ कॉन्स्टेंट स्पीड और कॉन्स्टेंट वेलोसिटी, सो इस केस में एक्सेलरेशन क्या होगी? 0. मींस दैट देयर इज नो एक्सेलरेशन इन दिस पोर्शन. नाउ देयर इज वन मोर इंपॉर्टेंट थिंग कि अगर आप स्पीड या वेलोसिटी फाइंड आउट करना चाहते हैं फ्रॉम द डिस्टेंस टाइम ग्राफ, सो दैट इज ओनली पॉसिबल इफ ऑब्जेक्ट इज मूविंग एट अ कॉन्स्टेंट स्पीड. मतलब ये कि अगर आपके पास ग्राफ में एक स्ट्रेट लाइन आ रही है, ओनली देन यू कैन फाइंड द वैल्यू ऑफ स्पीड फ्रॉम द ग्राफ. अगर ये कर्व होगा तो कर्व का मतलब है स्पीड इज डिफरेंट एट एवरी पॉइंट, सो उसको आप एक वैल्यू को कैलकुलेट नहीं कर सकते. यहाँ पे हम क्यों कर रहे हैं? बिकॉज स्पीड इज सेम एवरीवेयर, तो जो भी वैल्यू होगी आप किसी भी पॉइंट पे फाइंड करेंगे आपको सेम वैल्यू मिलेगी. ठीक है ना? सो दैट इज इंपॉर्टेंट पॉइंट कि अगर आपको डिस्टेंस टाइम या डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ गिवन है एंड यू वॉन्ट टू फाइंड आउट स्पीड, सो दैट इज ओनली पॉसिबल अगर ऑब्जेक्ट कॉन्स्टेंट स्पीड के साथ मूव कर रहा है. ओके, ये हो गया इसका फर्स्ट पोर्शन. अब हम आते हैं व्हाट हैपेंस फ्रॉम ए टू बी. अब आप देखें ए टू बी there is no displacement, displacement cover नहीं हो रहा, means के change नहीं हो रहा, sorry cover हो रहा है but change नहीं हो रहा. that means के इस portion के अंदर object is not moving. जितना distance object ने 2 seconds तक travel किया था, now from 2 to 7 seconds, means के for next 5 seconds object is not moving. उसकी जो displacement की value is not changing, that means के object has stopped. okay, अब आते हैं what will happen after B to C. अब बी टू सी देखें, इफ दिस इज अ डिस्प्लेसमेंट टाइम ग्राफ, तो डिस्प्लेसमेंट में अगर ये ग्राफ रिड्यूसिंग है, ये जो ग्राफ नीचे की तरफ आ रहा है, इट रिप्रेजेंट्स दैट ऑब्जेक्ट इज अगेन मूविंग विद अ कॉन्स्टेंट वेलोसिटी बट इन ऑपोजिट डायरेक्शन. मतलब ये कि ऑब्जेक्ट की जो स्टार्टिंग पॉइंट थी, नाउ इट इज मूविंग टूवर्ड्स स्टार्टिंग पॉइंट विद सम अदर कॉन्स्टेंट वेलोसिटी. सम अदर हम क्यों कर रहे हैं, क्यों कह रहे हैं? बिकॉज एज आई टोल्ड यू कि जो स्टीपनेस ऑफ द ग्राफ होती है, दैट इंडिकेट्स द इंफॉर्मेशन ऑफ द स्पीड. अगर ये डिस्टेंस टाइम, सॉरी डिस्प्लेसमेंट टाइम है, डिस्टेंस टाइम है, तो ये स्टीपनेस से हमें पता चलेगा कि स्पीड, वेदर स्पीड इज सेम और नॉट. तो अगर आप ग्राफ की स्टीपनेस देखें तो दैट इज डिफरेंट. तो अगर डिफरेंट है तो दैट मीन्स के जो स्पीड होगी वो भी डिफरेंट होगी. अब अगर आप कंपेरेटिवली देखें तो जो ग्राफ की शार्पनेस है या जो ग्राफ स्टीपर है, दैट इज फ्रॉम B to C, means के O से A से ज़्यादा जो है, that is sharper from B to C. That means के इस portion में जो speed होगी, that is greater. अब वो greater होगी तो हम उसको calculate भी कर सकते हैं, because it's a constant speed. कैसे calculate करेंगे? Total, again total displacement, total time. अब देखें total displacement is again 4, और ये 4 meters कितने time में cover हो रहा है? Now it's only 1 second, means के from 7 to 8, so that is 1 second. It means के in this portion speed is 4 meters per second. ठीक, नाउ फाइनली एट पॉइंट सी ऑब्जेक्ट हैज रिटर्न्ड बैक टू इट्स ओरिजिनल पोजीशन, मींस के जहां से उसने चलना स्टार्ट किया वहां पर पहुंच गया. कैसे हमें पता चला? बिकॉज इट्स डिस्प्लेसमेंट इज जीरो अगेन. सो अगर डिस्प्लेसमेंट जीरो हो रहा है, दैट इज ओनली पॉसिबल जब ऑब्जेक्ट अपनी स्टार्टिंग पॉइंट पे दोबारा वापस आ जाए. ठीक है, सो दिस इज हाउ वी हैव इंटरप्रेटेड दिस ग्राफ. नाउ इंटरप्रेशन के दो मेथड, दो वेज हो सकते हैं. इधर यू आर गिवन अ ग्राफ, आपने उस ग्राफ को डिस्क्राइब करना हो, या फिर इस तरह हो सकता है कि यू आर गिवन एन स्टेटमेंट, आपने उस स्टेटमेंट को रीड करके यू आर बीइंग मींस के यू आर आस्क्ड टू ड्रॉ अ ग्राफ. सो नाउ लेट्स कंसीडर दिस एग्जांपल. अ साइक्लिस्ट स्टार्टेड फ्रॉम द रेस्ट, अचीव्ड अ स्पीड ऑफ 10 मीटर पर सेकेंड इन 5 सेकेंड्स.
He then cycled at his speed constantly for the next 15 seconds, finally decelerated to complete his 30 seconds journey. Means ke, this is the information which we are given. टोटल जो टाइम है जर्नी का दैट इज 30 सेकेंड्स, उसमें भी कुछ वेरिएशन आ रही है वो भी मेंशन है. इस इंफॉर्मेशन को यूज करके वी हैव थ्री टास्क टू परफॉर्म, मींस के थ्री इस क्वेश्चन की थ्री टास्क थे. फर्स्ट टास्क इज दैट वी हैव टू स्केच अ वेलोसिटी टाइम ग्राफ फॉर द होल जर्नी. इन नेक्स्ट टास्क वी हैव कैलकुलेट हिज डीसीलरेशन इन लास्ट 10 सेकेंड्स ऑफ द जर्नी. एंड इन थर्ड टास्क we have to calculate the distance traveled. So this is the point which I told you कि अगर आपको speed time या velocity time graph given हो, so you can calculate distance by finding the area. So we'll be doing this in this third task. Okay? So let's start. Now, first of all, हमारा जो first task है, velocity time graph वो हम plot करते हैं. अब देखें जो information हमें given है, अब इन information को portions में divide करते हैं. Now the first portion is that a cyclist started from the rest. From the rest, it means his initial velocity hogi, that is zero, and he and achieved a speed of 10 meters per second in 5 seconds. Iska matlab hai, isne chalna start kiya zero se. After 5 seconds, iski jo speed hogi, wo hogi 10 meter per second. That means ke in first 5 seconds, it will obtain a speed of 10 meter per second. The first portion of the graph will look like this. इसके बाद he then cycled at this speed constantly for next 15 second. इसका मतलब है next 15 seconds में जो होगा object की जो speed है that is not changing. अब next 15 seconds का मतलब है that is from 5 to 20 seconds. इसके now for the total 20 seconds तक जो होगा अब क्या होगा इसकी speed जो होगी that is not changing. इसके now it will have a constant speed or constant velocity. अब क्या होगा फॉर द लास्ट पोर्शन फाइनली ही डीसीलरेट्स टू कंप्लीट हिज 30 सेकंड्स जर्नी. अब यहाँ पे मींस के आफ्टर 20 सेकंड्स तक ही वाज मूविंग विद एन स्पीड ऑफ 10 मीटर पर सेकंड. अब क्या करता है वो डीसीलरेट करता है मींस के अपनी स्पीड को रिड्यूस करता है और अपनी टोटल जर्नी 30 सेकंड्स में कंप्लीट करता है. सो दैट मींस के आफ्टर 20 सेकंड्स जो रिमेनिंग टाइम होगा that will be a decelerating time, so that will decelerate from 10 meter per second and comes to the rest in 30 seconds. So this is how its velocity time graph will look like. Okay, ये हो गया इसका velocity time graph. अब हम move करते हैं जो next task था that was calculate his deceleration in last 10 seconds of the journey. जाहिर सी बात है डीसीलेशन हो ही लास्ट 10 सेकंड्स में रही है तो हमने फाइंड आउट करनी इसकी वैल्यू ऑफ डीसीलेशन की. सो अगेन एज आई टोल्ड यू कि अगर आपके पास एक कांस्टेंट वेलोसिटी या कांस्टेंट स्पीड के साथ मूव कर रहा है ऑब्जेक्ट ओनली देन यू विल बी एबल टू फाइंड आउट हिट्स एक्सेलेशन और डीसीलेशन फ्रॉम इट्स ग्राफ. अगर ये वेरिएबल वेलोसिटी होती तो आप ग्राफ से डायरेक्टली एक्सेलेशन और डीसीलेशन नहीं फाइंड कर सकते. ठीक है ना. अब हम देखते हैं बिकॉज यहाँ पर एक कॉन्स्टेंट स्पीड है तो वी कैन इजिली फाइंड आउट इट्स डीसीलरेशन. सो डीसीलरेशन का फार्मूला है वी माइनस यू मीन्स के फाइनल वेलोसिटी माइनस इनिशियल वेलोसिटी डिवाइड बाय टाइम. सो फाइनल वेलोसिटी बिकॉज इट्स कमिंग टू द रेस्ट सो फाइनल वेलोसिटी इज जीरो. इनिशियल वेलोसिटी जब इसने डीसीलरेट करना स्टार्ट किया सो एट दैट टाइम इट्स वेलोसिटी वॉज 10. इसी तरह टोटल टाइम कितना कंज्यूम कर रहा है 10 सेकेंड्स सो दैट विल बी माइनस 1 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. नाउ एज डीसीलरेशन इटसेल्फ सेज दैट this is a negative acceleration, so simply you can write it as a 1 meter per second square because this is a deceleration. Iska matlab ye hota hai negative acceleration, to is negative acceleration ka jo magnitude hoga that is 1 meter per second square. Ab hum move karte hain jo hamari third task thi, calculate the distance traveled during the journey. Ab hum aate hain ki is area se matlab is graph se velocity time ya speed time graph se hum distance kaise calculate karte hain. Now डिस्टेंस ट्रेवल्ड जो होगा इन स्पीड टाइम और वेलोसिटी टाइम ग्राफ दैट इज इक्वल्स टू द एरिया अंडर द ग्राफ. मींस के ये जो ग्राफ बन रहा है ये जो शेप बन रहा है इसका एरिया आप कैलकुलेट करें जितना एरिया होगा उतना ऑब्जेक्ट का कवरिंग डिस्टेंस होगा. अब देखते हैं मींस के फर्स्ट ऑफ ऑल अब अगर हमने एरिया कैलकुलेट करना है सो वी मस्ट नो कि ये कौन सा शेप है बिकॉज एवरी शेप हैज़ अ डिफरेंट फार्मूला फॉर इट्स एरिया. तो फर्स्ट स्टेप इज दैट हमने शेप ऑफ शेप जो है ग्राफ का वो आइडेंटिफाई करना है. नाउ दिस शेप मींस कि यहाँ पे जो ग्राफ का शेप बनना है दैट इज अ ट्रेपेजियम. तो इसका मतलब ये होगा
इस केस में जो डिस्टेंस ट्रेवल हमने फाइंड करना होगा वो हम फाइंड करेंगे बाय फाइंडिंग द एरिया ऑफ ट्रेपेजियम। अब एरिया ऑफ ट्रेपेजियम किसके इक्वल होता है, 1/2 मल्टीप्लाई बाय बेस मल्टीप्लाई बाय सम ऑफ पैरेलल साइड्स। ठीक है, अब हम वैल्यूज पुट करते हैं। अब देखें बेस सॉरी हाइट जो है, हाइट इज 10 मीटर्स सॉरी 10 मींस के हाइट की जो वैल्यू है दैट इज 10 एंड सम ऑफ पैरेलल साइड्स, सो दीस आर द टू पैरेलल साइड्स। तो इस साइड की जो लेंथ है सो दैट इज स्टार्टिंग फ्रॉम 0 to 30 एंड दिस साइड इज स्टार्टिंग फ्रॉम 5 to 20। इट मींस के इस साइड की जो लेंथ होगी दैट इज 15, सो वी हैव 30 + 15। अब अगर हम इसको सॉल्व करें सो दैट विल बी 10 1/2 मल्टीप्लाई बाय 10 मल्टीप्लाई बाय 45, सो फाइनली वी विल गेट आंसर, इट मींस के टोटल डिस्टेंस ट्रैवल दैट इज 225 meters। सो दिस इज हाउ वी हैव टू फाइंड द डिस्टेंस फ्रॉम द स्पीड टाइम और वेलोसिटी टाइम ग्राफ। नाउ देयर माइट बी अ क्वेश्चन इन योर माइंड कि देखें जो एरिया होता है मींस के वी आर सेइंग दैट डिस्टेंस ट्रैवल इक्वल टू एरिया अंडर द ग्राफ, बट एरिया का जो यूनिट होता है दैट इज स्क्वायर मीटर, वेयर एज डिस्टेंस का जो मीटर यूनिट होता है दैट इज मीटर। सो हाउ इट्स पॉसिबल कि हम कैलकुलेट तो एरिया कर रहे हैं बट उसका जो यूनिट है वो हम लिख रहे हैं डिस्टेंस का, मींस के इज देयर एनी मिस्टेक, इज देयर एनी समथिंग रॉन्ग। सो लेट्स कंसीडर, लेट्स सी के व्हाट इज हैपनिंग हियर, ऐसा क्यों हो रहा है। नाउ अगर आप देखें मींस के अगर आप इसी एग्जांपल में यूनिट्स के साथ अगर आप मेंशन करें तो देखें दिस वाज हाइट। अब हाइट इन दिस केस अगर आप देखें, हाइट का मतलब है द वैल्यू विच इज ऑन वाई एक्सिस, तो देखें इस केस में वाई एक्सिस पे हमारे पास कौन सी वैल्यू है दैट इज स्पीड और वेलोसिटी। तो स्पीड या वेलोसिटी का जो यूनिट होता है दैट इज मीटर्स पर सेकेंड, मीन्स के ये जो 10 है इसका यूनिट क्या हो जाएगा मीटर्स पर सेकेंड। सेम लाइक ये जो सम ऑफ पैरेलल साइड्स हैं दे आर रिप्रेजेंटिंग टाइम, तो दोनों टाइम हैं तो दैट मीन्स के इनका जो यूनिट होगा दैट विल बी सेकेंड्स। तो अब देखें 15 seconds, so that will be 45 seconds. तो that means कि अब हमारे पास finally units क्या बन रहे हैं, meters per second multiply by second. तो अब आप देखें ये जो second है वो इस second से cancel out हो जाएगा, now you will have only meter. So this is how we are getting a unit of distance while calculating area. सो ये कोई सा भी शेप होगा उसके लिए आप इस तरह प्रूव कर सकते हैं कि फाइनली आपके पास जो यूनिट बनेगा वो वही बनेगा जो कि डिस्टेंस का यूनिट होता है। ओके, नाउ ये जो क्वेश्चन हमने सॉल्व किया है इसमें हमने फाइंड किया है बाय फाइंडिंग द एरिया ऑफ ट्रेपेजियम। नाउ समटाइम्स ऐसे होता है कि इस तरह का शेप आ जाता है क्वेश्चन में, यू आर अनेबल टू आइडेंटिफाई शेप, या फिर अगर आप शेप आइडेंटिफाई कर लेते हैं बट आपको उसका फार्मूला पता नहीं होता, so what will you do, so there is an alternate method for solving this question। aur wo alternate method kya hai ki aap directly agar aapko ek shape ka area nahi pata so what you can do, you can divide this complete shape into different portions। theek hai, jo bhi aapke paas area ban raha hai, jo bhi aapke paas graph ban raha hai, aap isko different portions mein divide kar de। ab portion mein aap kis tarah divide kare, let's say hamare paas ye teen different portions ban rahe, 1, 2, 3। अब आप क्या करें, इंडिविजुअली इन पोर्शंस का एरिया कैलकुलेट करें। अब इंडिविजुअली आप किस तरह करेंगे, अब देखें जो फर्स्ट पोर्शन है दैट इज अ ट्राइंगल, सो ट्राइंगल का जो एरिया होता है दैट इज वेरी कॉमन, सो दैट इज 1/2 मल्टीप्लाई बाय बेस मल्टीप्लाई बाय हाइट। सो अगर हम इस फर्स्ट पोर्शन का हमने कैलकुलेट करें हम एरिया, सो दैट इज बेस, बेस इसका कितना है 5 और इसकी जो हाइट है दैट इज 10, सो इसका एरिया आ जाएगा 25 meters। सेम लाइक जो हमारे पास सेकेंड शेप बन रहा है दैट इज अ रेक्टेंगल, और रेक्टेंगल का जो एरिया होता है दैट इज लेंथ मल्टीप्लाई बाय विड्थ, सो लेंथ और विड्थ अगर हम देखें तो इस रेक्टेंगल की जो लेंथ है दैट इज स्टार्टिंग फ्रॉम 5 to 20 दैट मीन्स के दैट इज 15 और इसकी जो विड्थ है दैट इज 10, तो हमारे पास जो एरिया आ जाएगा एट टू दैट इज 150 meters। इसी तरह थर्ड शेप इज ऑल्सो अ ट्राइंगल, सो इसका जो बेस है दैट इज स्टार्टिंग फ्रॉम 20 to 30, तो इट मीन्स के इसका बेस होगा 10 और हाइट इज ऑल्सो 10 और फाइनली हमारे पास आंसर आ जाएगा 50 meters। अब हमने इंडिविजुअली तीनों के एरिया फाइंड कर लिए, नाउ सिंपली एड अप ऑल दीज एरियाज, सो अगेन यू विल बी हैविंग सेम आंसर। देखिए प्रीवियस केस में भी हमारे पास 225 meters आ रहा था, अगेन वी आर गेटिंग 225
meters. So this is how you can solve this example. Now ये जो method है जिसमें आप divide करके portions में आप area calculate करें, this will help you out in questions in which you are not being asked to calculate the total distance, but you are being asked to calculate a distance in a particular portion. मतलब आपने total distance find in some questions आपने total distance find नहीं करना होता, आपने एक particular portion का distance find करना होता है. Just like consider this example, a car accelerates from the traffic light. That graph shows how the car speeds changes with the time. Now, how far does the car travels before it reaches a speed, a steady speed? मतलब ये कि आपने वो distance find करना है before reaching its steady speed. आपने total distance find नहीं करना. That means कि आपने जो area find करना है वो सिर्फ इस triangle का, because यहाँ तक means कि speed change हो रही है, उसके बाद steady speed है. So आपने इससे पहले वाले portion का area calculate करना है. So that is shape जो है ये triangle है. So simply apply the formula of triangle. So इससे आपको पता चल जाएगा कि what is the total distance traveled. Same like in this question, the graph shows the movement of a car over a period of 50 seconds. ठीक है, total movement है 50 seconds में. What was the distance traveled by the car during the time when it was moving at steady speed? मतलब आपने सिर्फ वो डिस्टेंस फाइंड करना है जब कार एक कांस्टेंट स्पीड के साथ ट्रैवल कर रही थी. अब देखें कांस्टेंट स्पीड का मतलब है कहां से कहां तक. देखें प्रीवियसली फ्रॉम 0 टू 20 स्पीड इज इंक्रीजिंग, नाउ फ्रॉम 20 टू 40 इट इज मूविंग विद अ कांस्टेंट स्पीड, एंड अगेन फ्रॉम 40 टू 50 स्पीड इज डिक्रीजिंग. मतलब आपने जो एरिया फाइंड करना है या जो डिस्टेंस फाइंड करना है वो सिर्फ 20 सेकंड से लेके 40 सेकंड तक का फाइंड करना है. So, अगर आप 20 सेकंड से 40 सेकंड तक देखें, so that is a rectangle. So, rectangle का एरिया length multiplied by width. So, length is 20 and width is 10. So, आपके पास एरिया मिल जाएगा 200 meters. So, this is how you can solve or you can apply this method to find out the distance for different objects. Now, we discuss some of the structured questions. These are not the complete structure questions. These are the some portions of the structure questions which are related to graphical analysis. So let's see the structured questions mein is topics related kis kis tarah ke questions aa sakte hain. Okay, now in we have first question. A car accelerates from the rest in a straight line. During the first 14 seconds the acceleration is uniform and the car reaches a speed of 25 meter per second. Calculates its acceleration. So now as it's starting from the rest and in 14 seconds is means ke reaching at speed of 25 meter per second, aapne calculate karni hai iski acceleration. So acceleration ka formula v minus u upon t. So you can find acceleration by using this formula. So that is 1.78 meters per second square. Now in next part, after 14 seconds the speed of the car continues to increase but acceleration decreases. This is very important ki dekhen 14 सेकेंड्स तक तो स्पीड जो थी दैट वाज मींस के इंक्रीज 0 से 25 मीटर पर सेकंड तक इंक्रीज हुई. आफ्टर 14 स्पीड इज स्टिल इंक्रीजिंग बट एक्सेलरेशन डिक्रीजेस. इसका मतलब ये है कि अब 14 सेकेंड्स के बाद उसका जो स्पीड में जो चेंज आ रहा है वो चेंज पहले से कम होगा. दिस इज व्हाट इज रिप्रेजेंटिंग कि एक्सेलरेशन डिक्रीज हो जाएगी, बिकॉज एक्सेलरेशन इज द चेंज इन स्पीड. स्पीड स्टिल इंक्रीज होगी बट उसमें जो इंक्रीजिंग रेट होगा वो पहले से कम होगा. सेम लाइक आफ्टर 70 to 80 seconds after the start the car moves at a constant speed of 55 meter per second. On figure 1.1 draw a possible speed line graph. मतलब ये जो आपको information given in this question में आपने इस information को use करके speed time graph plot करना है. So let's start. पहले हम जो first information हमें given है, a car accelerates from the rest in a straight line. And during the first 14 seconds its acceleration is uniform and car reaches a speed of 25 meter per second. पहले हम इसका प्लॉट करते हैं. तो देखें फर्स्ट 14 सेकंड्स, तो अगर आप देखें जो आपको ग्राफ पेपर अवेलेबल है, तो इफ दिस इज 0 दिस इज 20, सो 14 विल बी समवेयर हियर. ठीक है ना, 15 जो होगा वो एग्जैक्टली जो होगा इस पॉइंट पर होगा 14. सो 14 के बाद यू कैन रिप्रेजेंट कि ये 14 पे स्पीड कितनी होगी, वो स्पीड की वैल्यू आपने फाइंड आउट करनी है. So speed जो already mentioned है that is 25. So simply what you have to do, you have to join this line. ठीक है,
नाउ दिस 14 अगर आप इसको थोड़ा सा प्रॉपरली प्लॉट करेंगे सो दैट कैन बी नियर टू द 20 ठीक है मैंने इसको यहाँ पे कर दिया बट यू कैन प्रॉपरली प्लॉट इट इट विल बी नियर टू द 20 ठीक है बट द शेप ऑफ द ग्राफ विल लुक लाइक सेम नाउ आफ्टर दैट आफ्टर 14 सेकेंड स्पीड ऑफ द कार कंटिन्यूज टू इंक्रीज बट द एक्सेलरेशन डिक्रीजेस दैट मीन्स के 14 सेकेंड्स के बाद इसकी स्पीड स्टिल इंक्रीज हो रही है बट उसका जो इंक्रीजिंग रेट है वो डिक्रीज हो रहा है नाउ हमें कैसे पता चलेगा वो कब तक कैसे इसका जो बिहेवियर इस तरह रहेगा नाउ इट्स मेंशन्ड द क्वेश्चन फ्रॉम 70 टू 80 सेकंड्स आफ्टर द स्टार्ट द कार मूव्स एट अ कांस्टेंट स्पीड ऑफ 55 इट मींस के अप टू 70 सेकंड्स उसमें जो स्पीड होगी दैट विल बी इंक्रीजिंग बट एट अ स्लोअर रेट इट मींस के 70 का मतलब है दिस इज द 70 सेकंड्स और 70 सेकंड्स के बाद मींस के 70 सेकंड्स पे उसकी जो स्पीड होती है दैट इज 55 मीटर पर सेकंड सो अप टू 70 सेकंड्स इसकी जो स्पीड इंक्रीज हो रही है वो इंक्रीजिंग एट अ स्लोअर रेट और उसके बाद क्या हो रहा है फ्रॉम 70 टू 80 इट इज मूविंग एट अ कांस्टेंट स्पीड सो दिस इज हाउ दिस ग्राफ विल लुक लाइक ओके नाउ वी हैव अनदर क्वेश्चन अगेन दिस इज द पार्ट ऑफ द क्वेश्चन फिगर 1.1 शोज अ स्पीड टाइम ग्राफ फॉर अ कार ट्रैवलिंग अलोंग अ हॉरिजॉन्टल रोड ऑन फिगर 1.1 मार्क एंड लेबल अ पॉइंट वेयर द कार हैज अ नॉन यूनिफॉर्म डीसीलरेशन आपने मार्क करना है उस पॉइंट को जहाँ पे कार की नॉन यूनिफॉर्म डिसेलरेशन है नॉन यूनिफॉर्म डिसेलरेशन ग्राफ से हमें कैसे पता चलेगा इफ देयर इज अ डिक्रीजिंग कर्व इन द ग्राफ सो दैट कर्व रिप्रेजेंट्स अ नॉन यूनिफॉर्म डिसेलरेशन सो दिस इज द पोर्शन वेयर वी हैव अ डिक्रीजिंग कर्व सो दिस पोर्शन इज रिप्रेजेंटिंग अ नॉन यूनिफॉर्म डिसेलरेशन इसके बाद हमने क्या करना है कैलकुलेट द डिसेलरेशन ऑफ द कार at 3 seconds means ke aapne is graph mein se find karna hai ki 3 seconds mein car ki deceleration kitni hogi so deceleration find karne ke liye we must have initial and final speed to initial speed to hame pata hai that is 20 aur final speed jo hai that is we don't know to pehle hum find karte hain iski final speed theek hai kaise pata chalega on 3 seconds dekhiye this is the 3 seconds अब इसकी अगर आप 3 सेकंड्स पे स्पीड अगर आप देखें फ्रॉम द ग्राफ सो दैट इज 27.5 मींस के ये कहां से स्टार्ट हो रही है दैट इज 27.5 अब अगर हम इसकी हम कैलकुलेट करें डीसीलरेशन सो इट्स डीसीलरेशन विल बी बिकॉज़ इट्स स्पीड इज स्टार्टिंग फ्रॉम 0 से लेके और इसकी जो एक्सेलरेशन होगी दैट विल बी 9.16 मींस के इट्स अ डीसीलरेशन सो दैट विल बी अ negative value so that is 9.16 meters per second square now these are this is all about these questions now there is a slight mistake in this question so apologize for that mistake this initial value you don't have to take it to 0 but you have to take it 20 so aapne 20 put karke fir aapne calculate karni hai deceleration so method will be quite same there will be only difference in the answer so just correct it by yourself okay so just put 20 instead of 0 okay now as we have completed the all topics now these are the learning objectives for the O levels kya hai learning objectives determine the slow, shape of the distance time graph an object is moving at rest moving with a constant speed accelerating decelerating all these things we have discussed isi tarah second is that determine the shape of the speed time graph again all these cases we have discussed in this video next we said calculate speed from the gradient of the speed time graph to ye bhi humne calculate kiya agar hame distance time graph given hai to usse hum speed kis tarah calculate kar sakte hain similarly calculate area under the graph agar aapko distance time graph speed time graph given hai to usme se total distance aap kaise find kar sakte hain by finding the area under the graph theek hai एंड फाइनली वी हैव कैलकुलेट एक्सेलरेशन फ्रॉम द ग्रेडियंट ऑफ द स्पीड टाइम ग्राफ तो ये भी हमने देखा है कि अगर हमें स्पीड टाइम ग्राफ गिवन होगा तो उसमें से हम एक्सेलरेशन या डिसेलरेशन कैसे कैलकुलेट दिस इज व्हाट वी सॉल्व इन द स्ट्रक्चर्ड क्वेश्चंस कि अगर आपको स्पीड टाइम या वेलोसिटी टाइम ग्राफ गिवन है उसमें से आप एक्सेलरेशन या डिसेलरेशन कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं नाउ फॉर द IGCSE आपके पास जो लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स हैं दे आर sketch plot and interpret distance time and speed time graphs so we have done this determine quantitatively for given data the shape of the distance time graph for an or speed time graph aur uske hamare paas jo cases different cases ki bhi hain we have discussed them
कैलकुलेट स्पीड फ्रॉम द ग्रेडियंट ऑफ ए स्ट्रेट लाइन सेक्शन ऑफ द डिस्टेंस लाइन ग्राफ। तो ये भी हमने देखा कि अगर स्पीड मीन्स के इफ यू आर हैविंग ए स्ट्रेट लाइन एंड द डिस्टेंस लाइन मीन्स के इफ डिस्टेंस इज इंक्रीजिंग एट अ कांस्टेंट रेट तो यू कैन फाइंड इट्स स्पीड। इसी तरह कैलकुलेट एरिया अंडर द ग्राफ टू डिटरमाइन द डिस्टेंस ट्रेवल, ये भी हमने देखा फॉर द मोशन ऑफ द कांस्टेंट और कांस्टेंट एक्सेलरेशन। सो इट मीन्स के ऑल दीज लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स आर बीइंग कवर्ड इन दिस वीडियो। नाउ एज यू आर आई होप यू मस्ट हैव बी हैविंग द क्लियर कॉन्सेप्ट अबाउट द ग्राफिकल एनालिसिस। So just try to solve out these exercise questions. So for every question you will be given 10 seconds. So after 10 seconds answer will be displayed. So just try to solve out and compare your answers. Okay, so this is all about this video. I hope your concepts are clear. If you still have any difficulty in this topic or any topic of the physics, you can contact me at my WhatsApp number or you can contact me at my email. Okay, have a nice day. Allah Hafiz.